स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल आई एम ऑलराउंडर में। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एसिड रेन के बारे में कि ये क्या होता है। चलिए शुरू करते हैं। A rain which contains harmful chemicals from factories is known as acid rain। यानी कि वो बारिश जिसमें फैक्ट्री से निकलने वाले कुछ खतरनाक पदार्थ मिले हों उसे हम एसिड रेन कहते हैं। चलिए इसे विस्तार से समझते हैं। तो हमारी फैक्ट्रीज धुआं छोड़ती है, उस धुएं में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड नाम के दो गैस होते हैं। इसे केमिस्ट्री की भाषा में हम SO2 NO2 कहते हैं। वो गैसेस हमारे बादलों और हवा में घुल जाता है, मिल जाता है। तो जब बारिश के समय हमारा पानी यानी कि H2O गिरता है तो वो उन एसिड से रिएक्ट कर जाता है, जिसके कारण दो केमिकल रिएक्शन होते हैं। पहला हमारा जो SO2 है वो H2 से रिएक्ट करके H2SO4 यानी सल्फ्यूरिक एसिड बनाता है। दूसरा NO2 यानी कि जब रिएक्ट करता है वाटर से तो नाइट्रिक एसिड बनाता है NO3, जिसे हम हिंदी में तेजाब कहते हैं। ये तेजाब उस बारिश के पानी के साथ हमारी धरती पर गिरता है, जो हमारे आसपास का वातावरण हमें नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये तेजाब 2% कॉन्सेंट्रेटेड होता है और 98% डाइल्यूट, अर्थात इसमें पानी की मात्रा 98% है और तेजाब की मात्रा 2%। इस एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम 1 लीटर एसिड रेन को कलेक्ट करते हैं तो उसमें से 980 ml पानी होगा और सिर्फ 20 ml एसिड होगा। लेकिन 20 ml एसिड भी हमारे लिए बहुत खतरनाक हो सकती है। अब हम जानते हैं इसके कुछ हार्मफुल इफेक्ट्स के बारे में। तो एसिड रेन हमें डायरेक्टली हार्म नहीं कर सकती, यानी कि हमें ये डायरेक्टली नुकसान नहीं पहुंचा सकती। एसिड रेन 2% कॉन्सेंट्रेट है, इसके कारण हमें ज्यादा नुकसान नहीं होगा। लेकिन फैक्ट्री से जो सल्फर डाइऑक्साइड नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैसेस निकलते हैं वो हमें बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं। उसके कारण हमें अस्थमा जैसी बीमारी हो सकती है। एसिड रेन हमारे जंगलों को नुकसान पहुंचाता है। एसिड रेन के कारण हमारे जंगलों के पेड़ पौधे को बहुत नुकसान पहुंचता है। उसी कारण धीरे धीरे जंगल खत्म हो रहे हैं। एसिड रेन मार्बल अर्थात संगमरमर को बहुत नुकसान पहुंचाता है। एसिड रेन के कारण संगमरमर अर्थात मार्बल पिघल भी जाते हैं और बहुत टाइम तो मार्बल को नुकसान भी हो जाता है। इसका एक अच्छा एग्जांपल है ताजमहल। ताजमहल में जो एसिड रेन हुई थी उसके कारण ताजमहल का कलर कैसे चेंज हो गया, ऐसा आप वीडियो में देख ही सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आगे भी ऐसी वीडियो बनाता रहूंगा। अगर आपको मेरे किसी भी वीडियो के बारे में या फिर इस वीडियो के बारे में कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करें, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। दोस्तों ये है ग्लोबल एक्वाटेक, अ कंप्लीट वाटर ट्रीटमेंट सोल्यूशन। कॉन्टैक्ट फॉर रेन वाटर हार्वेस्टिंग, बोरवेल रिचार्ज एंड ग्राउंड वाटर रिचार्ज। नंबर ऑन द स्क्रीन।